राजस्थान के सीकर से एक बड़ी खबर सामने आई है। असल में माता पिता की ख्वाहिश पूरी करने के लिए एक शख्स ने अपनी बारात हेलीकॉप्टर से लेकर सीकर पहुंचे। जी हां, उस शख्स का नाम है इस्माइल। इस्माइल ने दूल्हा बनकर अपने माता पिता के साथ हेलीकॉप्टर में बैठकर लक्ष्मणगढ़ के नेहरू स्टेडियम में अपना हेलीकॉप्टर उतारा। वहीं इस बारे में इस्माइल का कहना है कि उन्होंने अपने माता पिता की ख्वाहिश पूरी की है। आइए सुनते हैं इस्माइल को। हेलीकॉप्टर से आई है, क्या उद्देश्य था, किस तरीके का आपका जुनून था? ये सर, इसको आने वाली जो पीढ़ी है ना, जो माँ बाप करती है, ये उन लोगों के लिए अपन दुनिया में अगर आए तो वो है सिर्फ पेरेंट्स, ओनली फॉर पेरेंट्स। अगर उनके अपन रिस्पेक्ट नहीं करेंगे तो दुनिया में अपने साथ कुछ भी नहीं जा सकता। ये हर चीज़ दुनिया में रहेगी। इनके अगर जो दुआ ले लेंगे माँ बाप की, दुनिया में आखिरत में वही रहेगी। सही बात, बिल्कुल। ये आपके मम्मी पापा केवल मम्मी, माय फादर चांद मोहम्मद, केवल मम्मी पापा को राजी करने के लिए ये उद्देश्य था या क्या था? उनके राजी एक मैसेज था युवा पीढ़ी के लिए सर। बिल्कुल। जो अपने माँ बाप को शादी होने के बाद या शादी से पहले जो रिस्पेक्ट नहीं करते, तो उनको ये सोचना चाहिए कि अपन दुनिया में आए तो किसकी वजह से आए। दुल्हन को किस तरीके से ले जाएंगे आप? सर अभी तो सोचा नहीं है, बाकी कल रात को कंफर्म करेंगे। आपका भी आपको बता दें कि इस्माइल अरब देश में नौकरी करते हैं और अपने माता पिता के काफ़ी फरमाबरदार बताए जाते हैं। ऐसे में साफ तौर पर कहा जा सकता है कि एक अनोखी मिसाल है जो कहीं ना कहीं इस्माइल जैसे न जाने कितने नौजवान ऐसे हैं जो अपने माँ बाप की ख्वाहिश पूरा करना चाहते हैं। और शायद इस्माइल ने आज अपने माँ बाप को हेलीकॉप्टर में बिठाकर उनको शायद आसमान में पहुँचा दिया। SPN9 न्यूज़ रूम की रिपोर्ट।